फ्रेंड, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आपका सीलिंग फैन चाहे वो किसी ब्रांड का हो या फिर लोकल, पर लगभग हर सीलिंग फैन है जो वो स्लो स्पीड में गूं गूं की आवाज़ क्यों देते हैं। और साथ में हम आज इस वीडियो में इसका सॉल्यूशन भी बताएंगे, वो भी अपने फ़ैन को बिना खोले और बहुत ही कम खर्चे में। तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट होने वाली है, इसलिए वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखिए, तभी आप अच्छी तरह समझ पाओगे कि अपने सीलिंग फ़ैन की गूं गूं की आवाज़ को कैसे बंद किया जाए। तो फ्रेंड, इसका सबसे मेन कारण होता है हमारे पंखे का रेगुलेटर, जो कि हम सस्ते के चक्कर में लोकल कंपनी का ख़रीद लेते हैं। और इस लोकल कंपनी के रेगुलेटर जब हम अपने फ़ैन की स्पीड को स्लो करते हैं तो उसमें सबसे बड़ी समस्या ये आती है कि जैसे रूटीन में हमारे घर में चलने वाली लाइट है, आप सभी लोग हो सकता है जानते ही होंगे कि 50 हर्ट्ज की फ्रिक्वेंसी होती है। और जैसे ही हम इस लोकल रेगुलेटर से अपने फ़ैन की स्पीड को स्लो करते हैं तो उस 50 हर्ट्ज की फ्रिक्वेंसी की जगह पे हम फ्रिक्वेंसी में चेंजिंग हो जाती है और ये फ्लैक्चुएट होने लगती है, कभी कम कभी ज़्यादा। और इसी वजह से हमारे फ़ैन के अंदर डिस्टॉर्शन होना शुरू हो जाता है और जिससे हमें गूं गूं की आवाज़ सुनाई देने लगती है। फ्रेंड, अभी जो आप देख पा रहे हैं ये सबसे घटिया ब्रांड का रेगुलेटर है, जिसमें ज़्यादा कुछ कंपोनेंट भी नहीं लगे हुए और इसमें हमिंग रिड्यूस कोयल भी नहीं लगी हुई, जिसकी वजह से सबसे ज़्यादा हमिंग इसी रेगुलेटर की वजह से आती है, जो कि सबसे बेकार रेगुलेटर है और सबसे सस्ता भी है। अभी आप जो देख रहे हैं ये रेगुलेटर मीडियम क्वालिटी का है, इसमें कंपोनेंट्स तो काफ़ी लगे हुए हैं और इसमें साउंड रिड्यूस कोयल भी लगी हुई है, जिसकी वजह से इस रेगुलेटर से काफ़ी हद तक सीलिंग फ़ैन की नॉइस है जो वो कम हो जाती है। पर फिर भी कहीं ना कहीं इस रेगुलेटर से भी साउंड के अंदर नॉइस आ ही जाती है। तो ये मीडियम रेगुलेटर है और ये भी कोई ज़्यादा बढ़िया क्वालिटी का नहीं है। नंबर 1 पे आता है ये रेगुलेटर, जो कि सबसे बढ़िया और सबसे अच्छी क्वालिटी का होता है, जिसमें कोई भी ट्राइक नहीं लगा हुआ और इसमें लगे हुए होते हैं कैपेसिटर, जिस वजह से इसमें कोई वोल्टेज की फ्रिक्वेंसी में कोई चेंजिंग नहीं होती और इसी वजह से इस रेगुलेटर से पंखे की स्पीड को आप जितना मर्जी स्लो कर लो, बिल्कुल भी नॉइस नहीं आएगी। तो मैं आप सभी को यही सजेस्ट करूंगा कि आप जब भी कोई मार्केट से रेगुलेटर लेने जाएं तो इसे आप वैसे तो बड़ी आसानी से देख भी सकते हो। रेगुलेटर की ब्लैक जाली के अंदर से ये कैपेसिटर लाल कलर के है जो वैसे भी दिखाई दे ही जाते हैं। और अगर फिर भी आपको कोई पता न चले तो आप दुकानदार को बोल भी सकते हो कि हमें ट्राइक वाला नहीं, कैपेसिटर वाला रेगुलेटर लेना है, जो कि लगभग आपको 100-120 रुपये के अराउंड मिल जाएगा। और इससे अच्छा रेगुलेटर तो कोई और हो ही नहीं सकता। और इससे आपके से पंखा नया है या पुराना, पर इसकी स्लो स्पीड के अंदर जो आपको नॉइस की प्रॉब्लम फेस करने को मिलती है वो पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगी। फ्रेंड, अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।